सामने की तरफ से जो ट्रेन आ रही है ना, इसके अंदर है अभी तक की सबसे यूनिक गाड़ी, इसलिए मैं आया हूँ उसको चुराने के लिए। पर यार कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, इसलिए अपनी लाल वाली फॉर्च्यूनर तो नीचे चली गई। इनमें से किसी एक डब्बे के अंदर है वो यूनिक गाड़ी, और सुना है वो गाड़ी सिर्फ एक ही है दुनिया में। इसका ड्राइवर ठोकता हूँ पहले, ट्रेन नहीं रोक रहा बिल्कुल भी, रोक इसे। और ये ट्रेन हो गई कंट्रोल के बाहर। अरे भाई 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 भाई, ट्रेन तो पटरियों से उतर गई है। अब ढूंढते हैं कहाँ पर है वो डब्बा जिसके अंदर है वो गाड़ी, और फाइनली ये है वो डब्बा जिसके अंदर है वो सबसे खतरनाक सी गाड़ी। इतना मैं डब्बा खोलता हूँ, इतना तुम लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में सिम्बॉय ओपी लिखो। और यहाँ मैंने 2 बम प्लांट कर दिए हैं, और ये खुल चुके हैं शायद डब्बे। और ये क्या, ये तो टाइम ट्रेवलर गाड़ी है, इससे हम पास्ट और फ्यूचर देख सकते हैं।